Characteristics of probability sampling. Probability sampling is based on the theory of probability. It is also known as random sampling. Here, every member of the population has an equal chance of being selected in the sampling. No biasness is there. It is used in quantitative research. Now, the types of probability sampling. You remember the formula SSSC. To know the types of probability sampling. Here first S stands for simple random sampling, second S is stratified random sampling, which is further divided into two types, proportionate stratified random sampling and disproportionate stratified random sampling. Third S is systematic random sampling and fourth C is cluster random sampling. Cluster random sampling is again of two types, area sampling and multi-stage cluster sampling. Now we will discuss each of these samplings in detail. First is simple random sampling. Simple random sampling kya hota hai? This sampling technique gives each element an equal and independent chance of being selected. An equal chance means that equal probability of selection. An independent chance means that the selection of one element is neither being affected by the selection of other elements nor it will affect the other elements. Simple random technique sampling wo sampling hoti hai jisme har jo एलिमेंट है उसको इक्वल और इंडिपेंडेंट चांस मिलता है. इक्वल का मतलब है कि सारे जितने भी एलिमेंट्स हैं सबको बराबर प्रोबेबिलिटी होती है सिलेक्शन की, और इंडिपेंडेंट का मतलब ये है चांस का कि जो भी एक एलिमेंट सेलेक्ट होगा वो उसका सिलेक्शन दूसरे को ना अफेक्ट करेगा ना दूसरा जो एलिमेंट है उस पर उसका भी अफेक्ट पड़ेगा सिलेक्शन में. This type of sampling is suited for a small homogeneous population. So simple random sampling is small homogeneous population ke liye suitable hoti hai. A simple random sample is one in which each element of the population has an equal and independent chance of being included in the sample. That is, the sample is selected by randomization method. It is also known as simple random sample, and this technique is known as simple random sampling. Examples इसका हम कह सकते हैं, जैसे हम एक सिक्का उछालें, coin, tossing a coin, throwing a dice, lottery method or fish bowl method. Now we will discuss the detail explanation of an example of simple random sampling. Lottery method या fish bowl method को हम discuss कर रहे हैं. Suppose there are 500 students and we want to take a sample of 50 students. मान लीजिए हमारे पास 500 students हैं और हमें sample लेना है और हमें sample लेना है 50 students का, and we want to take a sample of 50 students. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, first we would write names of all 500 students in chits. 500 जो students हैं उन सबके नाम chit पे लिख लेंगे. And we put these chits in a bowl known as fish bowl. इसको हम एक bowl में रख देंगे chits को. This is a bowl. Then we shuffle these chits in chits को mix up कर लेंगे. Then we take out a chit one by one from the bowl. फिर एक एक करके chit को bowl से निकालेंगे. And this is done 50 times. ऐसे कर करके हमने 50 chits निकाल ली. This is how we can take a sample of 50 students by simple random sampling method. और यहाँ पे हमें बात इंपॉर्टेंट जो सबसे ध्यान में रखनी है वो यह है कि सिंपल रैंडम सैम्पलिंग मेथड इज यूज्ड व्हेन द पॉपुलेशन इज होमोजीनियस. सो दिस इज एन एग्जांपल ऑफ अ सिंपल रैंडम सैम्पलिंग मेथड बाय यूजिंग लॉटरी और फिश बाउल मेथड. नाउ वी मूव टू स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग मेथड. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग इज एप्रोप्रिएट फॉर अ हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन. हेट्रोजीनियस का मतलब होता है अलग अलग. इन केस द पॉपुलेशन इज हेट्रोजीनियस द पॉपुलेशन कैन बी सब डिवाइडेड इनटू डिफरेंट होमोजीनियस ग्रुप्स. यहां पे जो हमारे पास पॉपुलेशन में अलग अलग एलिमेंट्स हैं तो उनको सबसे पहले हमें होमोजीनियस ग्रुप्स या स्ट्रेटा में डिवाइड करना होगा, और हर स्ट्रेटा से हम रैंडम सैंपल लेंगे. स्ट्रेटा मींस ग्रुप्स. द पॉपुलेशन विद इन स्ट्रेटा इज होमोजीनियस. जो स्ट्रेटा हमने बनाया वो तो होमोजीनियस है विद रिस्पेक्ट टू द कैरेक्टरिस्टिक्स अंडर स्टडी. देयर इज सम कॉमन कैरेक्टरिस्टिक डिवाइडिंग द पॉपुलेशन इनटू दीज स्ट्रेटा और ग्रुप्स.
स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग वो है जो कि हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन में यूज की जाती है। सबसे पहले हम क्या करते हैं, अगर पॉपुलेशन हेट्रोजीनियस हो तो हम उसे डिफरेंट होमोजीनियस ग्रुप्स या स्ट्रेटा में डिवाइड कर देते हैं। फिर ईच स्ट्रेटा जो किसी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक पर आधारित होता है, उस हर स्ट्रेटा में से हम रैंडम सैंपल निकाल लेते हैं। इसका एग्जाम्पल है, फॉर एग्जाम्पल, डिवाइडिंग द पॉपुलेशन बेस्ड ऑन जेंडर, एज ग्रुप्स, इनकम, इट्स लाइक ग्रुपिंग देम इन टू स्ट्रेटा यूजिंग स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। फॉर एग्जाम्पल, हम पॉपुलेशन को डिवाइड कर रहे हैं जेंडर के बेस पे, तो हमने ग्रुप बना लिया है। सपोज वी डिवाइड द पॉपुलेशन ऑन द बेसिस ऑफ जेंडर, तो एक हमने बना लिया मेल का ग्रुप, एक फीमेल का ग्रुप, एक अदर्स का। अब क्या करेंगे, हम रेंडमली हर एक में से सैंपल निकालेंगे, मेल्स में से अलग, फीमेल्स में से भी और अदर में से भी। सिमिलरली वी डिवाइड, एक और एग्जाम्पल अगर हम ले सकते हैं कि वी डिवाइड द पॉपुलेशन इन टू थ्री पार्ट ऑन द बेसिस ऑफ इनकम। अब हमने इनकम के आधार पर पॉपुलेशन इसको डिवाइड किया है पॉपुलेशन को तीन ग्रुप्स में, तो यहाँ हम बना लेंगे हाई इनकम ग्रुप, मिडल इनकम ग्रुप और लो इनकम ग्रुप। ये हमने अलग अलग स्ट्रेटा तीन बना लिए हैं। अब हम क्या करेंगे कि तीनों में से ही रेंडम सैंपल लेंगे। Now we will discuss in detail the example of a stratified random sampling. Suppose there are chits of 100 boys and 100 girls in a bowl and we want to take a sample of 10 students. Suppose हमारे पास एक बाउल है, इसमें हमारे पास 100 chits हैं boys के and 100 chits हैं girls के and we want to take a sample of 10 students. तो हम 10 students का sample लेने चाहते हैं। Since chits of both boys and girls are there in a bowl, we have to take a sample of 10 students. These are following possibilities. तो अब हमारे पास बहुत सारी possibilities जो हो सकती हैं कि या तो उसमें सारे boys आएं या more boys और less girls, less boys और more girls, no boys और all girls और all boys और no girls. If we take out a sample of 10 students and suppose 9 boys or 1 girls comes out or 10 boys or 0 girl comes out, then looking at this sample, it shows that there are more boys in the population than the number of girls. To prevent this error, we divide the population into homogeneous groups. That is same population, that is boys in one group and girls in another group. अब हमारे पास जो boys और girls के सारे एक ही bowl में chits हैं, इसमें ये possibility है कि हमारे पास या तो सारे boys आ जाएं या ज़्यादा boys आएं, कम girls आएं, या सारे boys आ जाएं, सारे कोई भी girl ना आए, या सारी girls आ जाएं, या और कोई बॉय ना आए, या ज़्यादा गर्ल्स आ जाएं और लेस बॉयज आएं। तो इससे जब हम सैंपल लेंगे तो ये लगेगा कि हमारी पॉपुलेशन में बॉयज ज़्यादा थे या गर्ल्स ज़्यादा थी। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, अब हम दो जो बॉयज के चिट्स हैं उनको लिख के एक अलग बाउल में लिख लेंगे, बॉयज के और गर्ल्स के एक अलग बाउल में लिख लेंगे, और उन दोनों में से ही हम पांच पांच के सैंपल निकालेंगे रैंडम। और इससे हमारे पास जो है स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग की प्रोपोर्शन आ जाएगा। इफ वी टेक आउट ए सैंपल ऑफ 10 स्टूडेंट्स एंड सपोज 9 बॉयज और 1 गर्ल्स इज इक्वल टू 10 कम्स आउट और 10 बॉयज और 0 गर्ल कम्स आउट, देन लुकिंग एट दिस सैंपल इट शोज दैट देयर आर मोर बॉयज इन द पॉपुलेशन देन द नंबर ऑफ गर्ल्स। टू प्रिवेंट दिस एरर, we divide the population into homogeneous groups, same population, that is boys in one group and girls in another group. अब इस error से बचने के लिए हमने क्या किया कि दो groups में homogeneous, एक boys का group और एक girls का group में divide कर दिया population को, and we write the names of all 100 boys and chits in first group and we write the names of all 100 girls and chits in second group. We shuffle the chits in the bowl, then we take out 5 chits from one bowl in the first group one by one and 5 chits from bowl in second group one by one. In this way, we get a sample of 10 students, 5 boys from first group and 5 boys from second group. This is how we can take a sample of 10 students by stratified random sampling. Stratified random sampling tab use ki jati hai jab heterogeneous population ho, usko hum homogeneous स्ट्रेटा या ग्रुप्स में डिवाइड कर देते हैं, फिर उसमें से हम रैंडम सैंपल ले लेते हैं। आई होप यू मस्ट हैव अंडरस्टूड दिस एग्जांपल। नाउ स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैंपलिंग का एक और एग्जांपल हम लेके समझते हैं। सपोज देर आर 1000 स्टूडेंट्स इन ए कॉलेज, किसी कॉलेज में 1000 स्टूडेंट्स हैं एंड 100 स्टूडेंट्स आर टू बी सेलेक्टेड इन टोटल। व्हाट वी डू, वी डिवाइड द हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन इनटू होमोजीनियस ग्रुप्स और स्ट्रेटा मेल फीमेल।
और 50% हम ले लेंगे मेल्स और 50% ले लेंगे फीमेल्स फ्रॉम ईच कैटेगरी. दिस इज अनदर एग्जाम्पल ऑफ स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग. And stratified random sampling is also of two types, proportionate stratified random sampling and disproportionate stratified random sampling. Now we will discuss the proportionate stratified random sampling. This sampling involves drawing a sample from each stratum in proportion to the latter's share in the total population. It gives proper representation to each stratum and its statistical efficiency is generally higher. For example, if the education faculty of a university consisting of the following specialization groups, जैसा कि आप इस टेबल में देख सकते हैं जो एजुकेशन फैकल्टी है इसके ये ग्रुप्स हैं, स्पेशलाइजेशन स्ट्रीम फिलोसफी सोशियोलॉजी साइकोलॉजी एंड एजुकेशनल टेक्नोलॉजी दी हुई है. अब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं फिलोसफी में 40, सोशियोलॉजी में 30 है, साइकोलॉजी 20, एजुकेशनल टेक्नोलॉजी में है 10. तो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है 100. अब प्रोपोर्शन ऑफ ईच स्ट्रीम में कितना प्रोपोर्शन है, 40/100 इज 0.4, 30/100 0.3, 20/100 0.2 एंड 10/100 इज 0.1. तो ये टोटल आ गया इसका प्रोपोर्शन. अब रिसर्चर को सैंपल लेना है, सपोज द रिसर्चर वॉन्ट्स टू ड्रॉ सैंपल ऑफ 30, तो वो कैसे लेगा. सो द रिसर्चर वुड डू वॉट द रिसर्चर वुड डू इज फॉर 40 × 0.4, क्योंकि इसका प्रोपोर्शन 0.4 था, तो इसने सैंपल मिल गया इसको इस केस में 16, एंड इन सोशियोलॉजी 13 × 0.3 इज 9, साइकोलॉजी इज 20 × 0.2 इज 0.4, एंड इन केस ऑफ एजुकेशनल टेक्नोलॉजी 10 × 0.1 इज 1. सो 16 + 9 + 4 + 1 इज सैंपल ऑफ 30. This is an example of proportionate stratified random sampling. अब बात करते हैं हम disproportionate stratified random sampling की. This method does not give proportionate representation to strata. It necessarily involves giving over representation to some strata and under representation to other. इसमें क्या होगा कि या तो किसी strata की ज्यादा representation होगी या किसी strata की कम होगी, बिल्कुल equal proportionate representation नहीं होगी. This method is used when the population contains some small but important subgroups, when certain groups are quite heterogeneous while others are homogeneous, and when it is expected that there will be appreciable differences in the response rates of the subgroups or in the population. Now we come to systematic random sampling. Systematic random sampling kya hoti hai? It is a random sampling method that requires selecting samples based on a system of intervals in a numbered population. यहाँ पे एक system होता है, जैसा कि हमें नाम से ही पता लग रहा है system आ रहा है इसमें. तो in this type of sampling a fixed interval is used to select a sample. इसमें एक fixed interval को use किया जाता है sample select करने के लिए, इसीलिए इसको interval sampling भी कहा जाता है. It consists of taking kth item in the population after a random start with an item from 1 to k. It is also known as fixed interval method. For example, 1st, 11th, 21st, 31st and so on. Example, इसका हम फिर से discuss करते हैं. और in a class of 100 students, every 10th student sitting on a bench is selected as a respondent for the research task. This leads to a selection based on a fixed interval basis. अब suppose class में 100 बच्चे हैं, हर 10वें बच्चे से ही question पूछा जा रहा है. तो ये इस केस में क्या हो गया? जैसे फर्स्ट सेकेंड हम ले लें, थर्ड फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन टेंथ, तो फर्स्ट से नहीं पूछा, सेकेंड से भी नहीं पूछा, थर्ड से भी नहीं, फोर्थ से भी नहीं, फिफ्थ से भी नहीं, सिक्स से भी नहीं, सेवन से भी नहीं, नाइन्थ से भी नहीं, टेंथ से पूछा. अब इलेवंथ से नहीं पूछा, ट्वेल्थ से भी नहीं पूछा, थर्टीन से भी नहीं पूछा, फोर्टीन से भी नहीं पूछा, फिफ्टीन से भी नहीं पूछा, सिक्सटीन से भी नहीं पूछा, सेवनटीन से भी नहीं पूछा, एटीन से भी नहीं पूछा, नाइनटीन से भी नहीं, ट्वेंटी एथ से पूछा. तो इस तरह से हमें एक फिक्स्ड पैटर्न इसमें फॉलो किया जा रहा है. अब एक और एग्जांपल लेते हैं, टू इंटरव्यू एवरी फिफ्थ सिनेमा गोअर फॉर मूवी रिव्यू, के लिए आप हर पांचवें सिनेमा गोअर से पूछ रहे हैं. तो ये जैसे फर्स्ट से क्रॉस लगाया नहीं पूछा, सेकंड से नहीं पूछा, थर्ड से नहीं पूछा,
फोर्थ से भी नहीं पूछा, फिफ्थ से इंटरव्यू लिया, सिक्स से नहीं लिया, सेवन्थ से नहीं लिया, एट्थ से नहीं लिया, नाइन्थ से नहीं लिया, टेंथ से लिया, इलेवन्थ से भी इंटरव्यू नहीं लिया, ट्वेल्थ से भी नहीं लिया, थर्टीन से भी लिया, फोर्टीन से भी लिया, और फिफ्टीन से फिर लिया। नाउ वी विल कम टू क्लस्टर सैम्पलिंग। क्लस्टर सैम्पलिंग की सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि इट इज ऑलवेज यूज्ड व्हेन द इन लार्जर पॉपुलेशन या लार्जर ग्रुप के लिए हम क्लस्टर सैम्पलिंग का यूज करते हैं। व्हेन द पॉपुलेशन एलिमेंट्स आर स्कैटर्ड ओवर ए वाइड एरिया एंड ए लिस्ट ऑफ पॉपुलेशन एलिमेंट्स इज नॉट रेडिली अवेलेबल। जबकि पॉपुलेशन जो एलिमेंट है स्कैटर होते हैं किसी वाइड एरिया में और ये पॉपुलेशन जो एलिमेंट से रेडिली अवेलेबल नहीं होते, तब हम क्या करते हैं कि यू जो सिंपल और स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग है उसको यूज नहीं कर सकते, तो उस केस में हम क्लस्टर सैम्पलिंग का यूज किया जाता है। इन सच केसेस क्लस्टर सैम्पलिंग इज अडॉप्टेड। द पॉपुलेशन इज डिवाइडेड इनटू सब पॉपुलेशन विदाउट एनी बेसिस और कैरेक्टरिस्टिक्स। अब क्लस्टर में जो पॉपुलेशन सब पॉपुलेशन है वो बहुत उसकी कोई कैरेक्टरिस्टिक्स नहीं है उसमें जो डिवाइडेड है, एंड द क्लस्टर को हम कहते हैं होमोजीनियस ग्रुप। दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। क्लस्टर इज इक्वल टू होमोजीनियस ग्रुप्स। हियर द पॉपुलेशन इज डिवाइडेड इनटू होमोजीनियस ग्रुप्स कॉल्ड क्लस्टर्स एंड ए रैंडम सैंपल ऑफ क्लस्टर इज सेलेक्टेड फ्रॉम दिस सब पॉपुलेशन। उसमें से आप कोई भी एक क्लस्टर को सेलेक्ट कर लोगे और उसकी स्टडी करोगे। क्लस्टर सैंपलिंग इज यूज्ड व्हेन वी वांट टू एग्जामिन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ए ग्रुप रादर देन एन इंडिविजुअल एलिमेंट। यहाँ हम ग्रुप की स्टडी करते हैं किसी इंडिविजुअल एलिमेंट की नहीं। प्रोसेस क्या होती है क्लस्टर सैंपलिंग की? इट इन्वॉल्व्स आइडेंटिफाई क्लस्टर्स, एग्जामिनिंग द नेचर ऑफ क्लस्टर्स एंड डिटरमिन द नंबर ऑफ स्टेजेस। टाइप्स ऑफ क्लस्टर सैंपलिंग। क्लस्टर सैंपलिंग भी दो तरह की होती है, जैसे एरिया सैंपलिंग और मल्टी स्टेज क्लस्टर सैंपलिंग। अब हम बात करते हैं एरिया सैंपलिंग की। एरिया सैंपलिंग क्या है? व्हेन द क्लस्टर्स आर मेड बेस्ड ऑन ज्योग्राफिकल एरिया रीजन इट इज नोन एज एरिया सैंपलिंग। जब क्लस्टर्स जो होते हैं किसी ज्योग्राफिकल एरिया रीजन पर आधारित होते हैं तो उसको हम बोलते हैं एरिया सैंपलिंग। This is an important form of cluster sampling. In larger field survey, clusters consist of, if possible, geographical areas like districts, taluks, villages or blocks in a city are randomly drawn. As the geographical areas are selected as sampling units, in such cases their sampling is called area sampling. अब हम बात करते हैं area sampling की। जैसे India है, suppose इंडिया में 28 स्टेट्स हैं, मान लो 1, 2, 3 इस तरह हमने नंबर दे दिए 1, 2, 3, 4, 5, ये इंडिया का है, ये सारे स्टेट्स हैं। अब हम क्या करेंगे, वी नंबर ईच स्टेट, 1 से 28 तक हमने नंबर दे दिया एंड पुट इट इन, उसे भी हमने मान लो एक बाउल में डाल दिया 1, 2, 3, 4 ये सारे नंबर्स, उसको शफल किया, उसमें से हमने एक चिट निकाल ली रैंडमली और जिस स्टेट का नाम लिखा है, फॉर एग्जाम्पल इट कम्स यूपी, तो हम उसकी स्टडी करेंगे। इंडिया 28 स्टेट्स एंड वी नंबर ईच स्टेट फ्रॉम 1 to 28 इन ए चिट, पुट इट इन ए बाउल, शफल द बाउल, टेक आउट वन चिट रैंडमली ऑन विच द नेम ऑफ वन स्टेट इज रिटन, एनी वन स्टेट, सपोज द नेम ऑफ स्टेट इज यूपी, वी विल स्टडी दैट स्टेट। ये आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा। जैसे इंडिया में बहुत सारे स्टेट्स हैं, आपका हमने नंबर दे दिया, उसको एक बाउल में डाल दिया, एक नंबर हमने उठा लिया, उसमें से जो नंबर लिखा गया जिस स्टेट का उसकी हमने स्टडी कर ली। This is an example of an area sampling. अब एक और example हम ले सकते हैं, suppose the city of study is divided into 4 parts. ये दिल्ली है, इसको हमने 4 पार्टों पर divide कर लिया, suppose A, B, C, D, without any common characteristics. अब एक part को हमने randomly उठा लिया, suppose B उठा लिया randomly, तो हम इसकी study करेंगे। Suppose the city of Delhi is divided into 4 parts, that is A, B, C and D, without any common characteristics. Any one part is selected randomly and that part is studied. For example, in this case, B part is selected randomly, so it will be studied. This is an example of an area sampling. Yeah, हमने बात की area sampling की। I hope ये clear हो गया होगा आपको। Now, multi-stage sampling की बात कर रहे हैं। अब हम multi-stage में क्या होता है, इन multi का नाम से कह रहा है कि एक से ज्यादा, इसमें ज्यादा stages हो सकती हैं काफी। इन multi-stage sampling method, sampling is carried out in 2 or more stages.
सैम्पलिंग कैरीड आउट होती है दो या दो से अधिक स्टेजेस में. द पॉपुलेशन इज रिगार्डेड एज बीइंग कंपोज्ड ऑफ ए नंबर ऑफ सेकंड स्टेज यूनिट्स एंड सो फोर्थ. जो हमारे पास पॉपुलेशन है उसमें बहुत सारी स्टेजेस सेकंड स्टेजेस यूनिट्स हो सकते हैं. जैसे कि हम मान लें हम बात कर रहे हैं कंट्री की इंडिया, इसमें हो गए बहुत सारे स्टेट्स, स्टेट्स के अंदर हो गए डिस्ट्रिक्ट्स, डिस्ट्रिक्ट्स के अंदर हो गए मान लो ब्लॉक्स, फिर विलेजेस, इस तरह से सब यूनिट्स हो गए. दैट इज एट ईच स्टेज. इस सैम्पलिंग यूनिट इज ए क्लस्टर ऑफ द सैम्पलिंग यूनिट्स ऑफ द सबसिक्वेंट स्टेज. जैसे एक स्टेट के अंदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हो गए, एक डिस्ट्रिक्ट के अंदर बहुत सारे ब्लॉक्स हो गए, एक ब्लॉक के अंदर बहुत सारे विलेजेस हो गए. फर्स्ट ए सैंपल ऑफ द फर्स्ट स्टेज सैंपलिंग यूनिट्स इज ड्रॉन. पहले हमने मान लो स्टेट निकाल लिया सैंपलिंग यूनिट. देन फ्रॉम ईच ऑफ द सेलेक्टेड सैंपलिंग यूनिट्स ए सैंपल ऑफ द सेकंड स्टेज यूनिट्स इज ड्रॉन. फिर स्टेट में से हमने डिस्ट्रिक्ट्स निकाल लिए, फिर डिस्ट्रिक्ट्स में से हमने ब्लॉक्स निकाल लिए. द प्रोसीजर कंटिन्यूज डाउन टू द फाइनल सैंपलिंग यूनिट्स और पॉपुलेशन एलिमेंट्स. Appropriate random sampling method is adopted at each stage. और हर स्टेज पर हमें random sampling method को ही adopt करना होता है. Now we will discuss the example of multi-stage cluster sampling. जैसा कि पहले example में हमने area sampling में discuss किया था, India has 28 states. We number each state from 1 to 28 in a sheet and put it in a bowl. Shuffle the bowl, take out one sheet and randomly on which any name of any one state is written. Suppose the name of state is UP. अब वहां हमने यूपी स्टेट जो आ गया था उसकी स्टडी की थी, वो थी एरिया सैंपलिंग. अब नाउ द स्टेट यूपी इज आल्सो डिवाइडेड इनटू अ नंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट्स एंड वी नंबर ईच डिस्ट्रिक्ट इन अ शीट एंड सेलेक्ट एनी वन डिस्ट्रिक्ट रैंडमली एंड दिस स्टडी दैट एंड वी विल स्टडी दैट डिस्ट्रिक्ट ओनली. तो ये एक सेकेंड स्टेज यूनिट हो गया जिसकी हम स्टडी करेंगे. सो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ ए मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग. और अनदर एग्जाम्पल, जैसा कि पहले हमने बात की थी कि हमने दिल्ली सिटी को विदाउट एनी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया था, ए बी सी डी विदाउट एनी कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स. फिर एक हमने रैंडम निकाल लिया था बी पार्ट, उसकी स्टडी की थी, तो उसको हमने बोला था एरिया सैम्पलिंग. अब हम जो बी हमारे पास है ग्रुप, उसमें भी B1, B2 काफी सारे पॉपुलेशन एलिमेंट्स हैं. फर्दर फ्रॉम दिस वी कैन टेक एनी पॉपुलेशन एलिमेंट. सपोज वी टेक B1, फिर हम उसकी स्टडी कर लेंगे. तो ये एग्जांपल हो गया हमारा मल्टी स्टेज क्लस्टर सैंपलिंग का. सपोज द सिटी ऑफ दिल्ली इज डिवाइडेड इनटू फोर पार्ट्स A, B, C and D. Without any common characteristics, any one part is selected randomly. For example, part B is selected. And B part is also divided into further into B1, B2, B3, etc. And from part B, another population, subpopulation, which is B1, B2, is selected randomly and that part is studied. Suppose B1 humne select kar liya. So we will study B1. This is an example of multi-stage cluster sampling. स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में हमने जैसे भी डिवाइड किया था होमोजीनियस पॉपुलेशन को होमोजीनियस ग्रुप्स में और स्ट्रेटा में, और वहां हम हर एलिमेंट ले लेते थे स्ट्रेटा का जिसका इक्वल चांस था रैंडमली. एंड फ्रॉम ईच स्ट्रेटा सम आइटम्स वर सेलेक्टेड फॉर स्टडी. वेयर इज इन केस ऑफ क्लस्टर सैम्पलिंग पॉपुलेशन इज डिवाइडेड इंटू ग्रुप्स बट आइटम्स आर नॉट सेलेक्टेड फ्रॉम ईच ग्रुप. यहाँ हम पूरा क्लस्टर ही ले लेते हैं, उसी की स्टडी करते हैं, लेकिन ना कि हर आइटम जो कि हमने स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग में सेलेक्ट की थी. दिस इज द मेन डिफरेंस बिटवीन स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग एंड क्लस्टर सैंपलिंग. इन स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग वी डिवाइडेड द हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन इनटू होमोजीनियस ग्रुप्स और स्ट्रेटा एंड फ्रॉम ईच स्ट्रेटा सम आइटम्स वर सेलेक्टेड फॉर स्टडी. वेयर इज इन केस ऑफ क्लस्टर सैंपलिंग पॉपुलेशन इज डिवाइडेड इंटू groups but items are not selected from each group for studying. Instead any one group which is randomly selected is studied. जैसा कि हमने कोई भी एक ग्रुप को जो स्टडी सेलेक्ट कर लिया रैंडमली उसको हम स्टडी करेंगे, जैसा कि हमने एरिया सैम्पलिंग में किया था. और अगर फर्दर हम और उसको सब पॉपुलेशन एलिमेंट्स में
रैंडमली सेलेक्ट करके स्टडी करते हैं तो वो हो जाएगा हमारा मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग। आई होप ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। नाउ वी विल डिस्कस द डिफरेंसेस बिटवीन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग एंड क्लस्टर सैम्पलिंग। दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। इन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग एलिमेंट्स विद इन ईच स्ट्रेटम आर सैम्पल्ड। स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में जो हर स्ट्रेटम में जो थे एलिमेंट्स उनको हमने सैम्पलिंग के लिए कंसिडर किया था। वेर इज इन क्लस्टर सैम्पलिंग द सैम्पलिंग इज डन ऑन द पॉपुलेशन ऑफ क्लस्टर्स। देयरफॉर क्लस्टर और ग्रुप इज कंसिडर्ड ए सैम्पलिंग यूनिट। इन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग फ्रॉम ईच स्ट्रेटम ए रैंडम सैंपल इज सेलेक्टेड। वेर इज इन क्लस्टर सैम्पलिंग ओनली सेलेक्टेड क्लस्टर्स आर सैम्पल्ड। यहाँ पे सिर्फ सेलेक्टेड क्लस्टर्स की ही हमने सैंपल किया है। और यहाँ पे स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में हमने हर स्ट्रेटा में से रैंडम सैंपल सेलेक्ट किया था। स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में ग्रुप्स फॉर्म्ड आर कॉल्ड स्ट्रेटा। स्ट्रेटा का मतलब होता है ग्रुप्स और ये जो स्ट्रेटा होता है होमोजीनियस। वेज इन ग्रुप्स फॉर्म्ड आर कॉल्ड क्लस्टर्स। इन क्लस्टर सैम्पलिंग में जो ग्रुप फॉर्म होते हैं उसे क्लस्टर कहते हैं। स्ट्रेटा सैम्पलिंग में जो ग्रुप फॉर्म होते हैं उसे स्ट्रेटा कहते हैं। सैम्पल इज ए सिंगल आइटम इन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग वेयर होल ग्रुप इज सेलेक्टेड एज ए सैम्पल। इन क्लस्टर सैम्पलिंग ग्रुप्स आर इंटरनली जो ग्रुप्स हैं होमोजीनियस होते हैं और एक्सटर्नली हेट्रोजीनियस होते हैं स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में। जैसे कि हमें पता है कि हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन को हमने होमोजीनियस ग्रुप्स या स्ट्रेटा बनाए थे स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग में। वेयर एज इन केस ऑफ क्लस्टर सैम्पलिंग जो इंटरनली ग्रुप्स हैं वो हेट्रोजीनियस होंगे क्योंकि अलग अलग उनमें होंगे वो, और जो एक्सटर्नली जो ग्रुप्स है वो होगा होमोजीनियस क्लस्टर्ड सैम्पलिंग में। वेयर एज इन स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग द मोटिव इज टू इंक्रीज प्रेसिजन टू रिड्यूस एरर। वेयर एज इन क्लस्टर्ड सैम्पलिंग द एम इज टू रिड्यूस कॉस्ट एंड इंक्रीज द एफिशिएंसी ऑफ सैम्पलिंग। स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग दो तरह की होती है, प्रोपोर्शनेट स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग और डिसप्रोपोर्शनेट स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। वेयर एज क्लस्टर सैम्पलिंग भी ये भी दो प्रकार की होती है, एरिया सैम्पलिंग और मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग। आई थिंक ऑल ऑफ यू मस्ट हैव अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, प्रोपोर्शनेट स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, डिसप्रोपोर्शनेट स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, क्लस्टर सैम्पलिंग, एरिया सैम्पलिंग, मल्टी स्टेज क्लस्टर सैम्पलिंग, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग, सिस्टमैटिक रैंडम सैम्पलिंग एंड ऑल्सो द डिफरेंसेज एंड एग्जाम्पल्स आर ऑल्सो डिस्कस्ड इन डिटेल। नाउ वी कैन डू सम मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस बेस्ड ऑन सैम्पलिंग। क्वेश्चन वन, इफ इन ए सिचुएशन एवरी इंडिविजुअल हैज एन इक्वल चांस ऑफ बींग सेलेक्टेड देन इट इज अ केस ऑफ विच टाइप ऑफ सैम्पलिंग, कोटा सैम्पलिंग, नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, पर्पज एंड प्रोबेबिलिटी। अब ये क्या कह रहा है कि ईच इंडिविजुअल हैज एन इक्वल चांस ऑफ बींग सेलेक्टेड, सो दिस इज अ केस ऑफ प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन डी। नाउ वी मूव टू क्वेश्चन टू, द मोस्ट प्रेफर्ड मेथड ऑफ सैम्पलिंग फॉर हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन। हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन के लिए सबसे प्रेफर्ड मेथड कौन सा है सैम्पलिंग का, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, क्लस्टर, कोटा और नॉन प्रायोरिटी। सो द करेक्ट आंसर इज स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। जब भी हेट्रोजीनियस पॉपुलेशन की बात होगी तो आपको स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग ही सेलेक्ट करनी है। नाउ वी मूव टू क्वेश्चन थ्री, विच सैम्पलिंग डज नॉट कम अंडर प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग। प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग की हमने आपको क्या बताया था तरीका, कौन कौन से आते हैं, ट्रिपल एस सी, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग, सिस्टमैटिक सैम्पलिंग, सिंपल रैंडम सैम्पलिंग एंड क्लस्टर सैम्पलिंग। सो कोटा सैम्पलिंग डज नॉट कम अंडर probability sampling technique, it comes under non probability sampling technique. So the correct answer option A. Now question 4, in case the population is fixed which technique of sampling shall be used. Fixed agar hai to kaun si sampling technique hame use karni hai, systematic, random, stratified or area. In case of fixed interval method humne baat ki thi systematic sampling mein. So in case the population is fixed systematic sampling technique shall be used. Now we move to question 5. In order to study the prevalence of Omicron virus among male and female population, which sampling method is appropriate? अगर Omicron virus की हमें prevalence देखनी है male और female population में तो कौन सा sampling method appropriate होगा? Cluster sampling, systematic sampling, stratified sampling और quota sampling. अब यहाँ ये बात क्या कर रहा है gender की? Gender को यहाँ पे जैसे heterogeneous group है इसे divide कर दिया male और female में. तो ये आ गया स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग। सो द करेक्ट आंसर इज ऑप्शन सी, स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग।
Now we move to question 6. Which sampling method is not a part of non-probability technique? Non-probability में हमने आपको formula बताया था ACPJSQ, accidental sampling, convenience sampling, purposive sampling, judgment sampling, snowball sampling और quota sampling. तो non-probability cluster sampling is a probability sampling. So the correct answer is cluster sampling. Now move to question 7. The size of the population is 100 and every fifth person is selected from the sample. This technique of sampling ये बात कर रहा है fixed interval की. तो यहाँ ये हमने किस में use किया जाता है? ये use किया जाता है systematic sampling में. So this is an example of systematic sampling. Correct answer is option D. Question 8. Suppose you want to investigate the working efficiency of a nationalized bank in India. Which one of the following you would use? आप nationalized bank की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे हमें use करेंगे multi-stage sampling. This is a very important. क्योंकि आपने जो nationalized की बात कर ली India में एक नेशन है, फिर उसमें से आपने अलग अलग स्टेट्स ले लिए, फिर उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट्स हैं, तो ये हो गया मल्टी स्टेज सैंपलिंग. नाउ वी मूव टू क्वेश्चन 9. ए मेथड ऑफ सैंपलिंग दैट एंश्योर्स प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल सेक्शंस ऑफ द पॉपुलेशन इज टर्म्ड एज प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन. की बात हो रही है तो दिस इज एन एग्जाम्पल ऑफ ए स्ट्रेटिफाइड सैंपलिंग. करेक्ट आंसर इज ऑप्शन बी. Now we move to question 10. Which sampling technique will be most appropriate to draw a representative sample of a heterogeneous population? यहाँ बात आ गई heterogeneous की, so the correct answer is option A, that is stratified sampling. I think all of you must have understood the concept of sampling, different types of samplings, difference between probability, non-probability sampling and systematic sampling, simple random sampling, stratified sampling, proportionate stratified sampling, disproportionate stratified sampling, cluster sampling, area sampling, multi-stage cluster sampling, and also these multiple choice questions. I hope this session must be useful for all of you. All the best to all of you. Thank you. And if you've liked my channel, kindly like, share, subscribe the channel as usual.